हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाएँ। दोस्तों, मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक और साथ मेरी रेफरल प्लेलिस्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार जरूर चेक कीजिएगा। तो अगर आपको रेफरल्स पसंद आती हैं तो आपको मेरा चैनल बहुत पसंद आएगा। एंड गाइज, अगर आप ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइप की एयर गन, साउंड गन, एयर गन एसेसरीज जैसी कोई भी चीज़ बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, व्हाट्सअप करके बाय कर सकते हैं। तो कुछ भी बाय करने के लिए व्हाट्सअप ज़रूर कीजिएगा। तो गाइज़, अभी मैं अपनी छत पे आया हुआ था थोड़ी सी एयर गन शूटिंग करने के लिए, एंड ये बारिश भी हो रही है, देखो। तो गाइज़, अब ये मेरी आर्म स्पोर्ट्स मॉडल 18 हरिकेन राइफल है। इसके ऊपर काफ़ी वीडियोज़ मेरे चैनल पे पड़ी हैं और इसकी जो एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, मैं बताता रहता हूँ। तो एडवांटेजेस तो आपको पता ही होंगी, पावर एंड लुक्स। एंड जैसे जैसे मैं डिसएडवांटेजेस डिस्कवर करता हूँ उसके बारे में भी आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि सब कुछ आपको पता होना चाहिए, एडवांटेजेस भी डिसएडवांटेजेस भी। एंड गाइज़, आज मैंने ना काफ़ी दिनों बाद आप मतलब शूटिंग कर रहा था, तो थोड़ा फ्री टाइम मिला था, तो इसलिए। तो गाइस, मैंने एक चीज़ नोटिस किया, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मुझे काफ़ी अजीब लगी इस गन में। तो वैसे तो मैं इसको काफ़ी देर से यूज़ कर रहा हूँ गन को, पर ये चीज़ मैंने अब नोटिस किया है आफ्टर यूजिंग प्रेसियोल। हाँ जी गाइस, प्रेसियोल, अब मेरे पास प्रेसियोल भी है, तो प्रेसियोल यूज़ करने के बाद ही इसका मुझे पता लगा है, ठीक है। क्योंकि प्रेसियोल और इसमें बहुत फ़र्क है, स्पेशली अर्गोनॉमिक्स में। तो क्या फ़र्क है, मैं आपको जल्दी से जल्दी बताता हूँ। दोस्तों, आपको तो पता ही होगा, इसका डिसएडवांटेज मैंने बताया हुआ है पहले भी कि ये आगे से बहुत भारी है गन, तो इसका वेट आगे की तरफ ज़्यादा है, पीछे की तरफ थोड़ा कम है ना। बिकॉज एक डिसएडवांटेज जो मुझे प्रेसियोल यूज़ करने के बाद लग रहा है, जैसे पहले तो मेरे को इसकी आदत पड़ चुकी थी, इसलिए मेरे को पता नहीं लगता था। मैंने प्रेसियोल जब से यूज़ की ना, मेरे को इसमें थोड़ी सी कमी महसूस हो रही है। क्या कमी है बताता हूँ। तो बस चलो, प्रेसियोल का वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी अच्छा है। ये आगे से भारी है, चलो वो भी आप मैनेज कर सकते हो। आगे से भारी है तो कोई रेस्ट रख लो, या फिर हाथ को थोड़ा आगे की तरफ से रखो, तो आप मैनेज कर सकते हो, वो कोई बात नहीं है। एक चीज़ प्रेसियोल यूज़ करने के बाद जो मैंने कॉन नोटिस किया वो ये है कि गाइस, इसका जो ये बट पैड है ना, ये देखो, इतनी भारी, इतनी बड़ी गन है और इसका बट पैड बहुत ही ज़्यादा पतला है गाइस। लाइक लिटरली गाइस, इतना पतला इसका बट पैड है, और पीछे से भी ये पूरी चीज़ इतनी पतली है, इतना पतला बट पैड है कि आपके शोल्डर पे अच्छे से ग्रिप ही नहीं आती। गाइस, प्रेसियोल का बट पैड इतना मोटा है, वो भी रबराइज्ड है, उसकी ग्रिप भी बहुत अच्छी है। चलो, इसकी ग्रिप में तो मैं नहीं कहता इतना है, इसकी ग्रिप भी ठीक ठाक है, पर ना ही ये रबराइज्ड है जिससे कोई न्यू शूटर को रिकॉइल ज़्यादा लगेगी। उसकी भी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरे को आदत पड़ चुकी है रिकॉइल की। रबराइज्ड नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ग्रिप ठीक ठाक है, उसकी भी कोई प्रॉब्लम नहीं। बल्कि प्रेसियोल से ग्रिप कम है, क्योंकि प्रेसियोल की रबराइज्ड है तो उसमें तो ग्रिप बहुत ज़्यादा है। मेन चीज़ मैं ये देख रहा हूँ प्रेसियोल में, देखो मेरे पास वुडन गन भी है, वुडन गन में इतनी मोटी ग्रिप है, इतना मोटा बट पैड है, ठीक है। वुडन गन में तो जितना मोटी लकड़ी होगी उस पर डिपेंड करेगा, और जो प्रेसियोल है उसमें भी इतना मोटा बट पैड है, रबराइज्ड। गैस, इसमें प्लास्टिक का बट पैड है, एंड देखो गैस, इतना पतला है, देखो इतना, पता कितना होगा, ये 1.5 से 2 इंच मोटा बट पैड है, ये देखो गाइज। इसका एक फ़ायदा भी है, अब हम इसका फ़ायदा भी बताना पड़ेगा। गाइज, इसके अंदर स्पेसर लगे हुए हैं, तो आप इसकी लेंथ बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो। मेरे पास अपग्रेड पड़ी है, मैंने इसकी लेंथ बढ़ाई भी थी, अभी तो इसकी मैंने लेंथ कम करी हुई है। तो ये एक फ़ायदा कि आप इसकी लेंथ बढ़ा सकते हो। ये देखो, मैंने अपग्रेड भी लगाई है, इसकी लेंथ भी आप बढ़ा सकते हो। पर एक प्रॉब्लम जो है गाइज, इतना पतला है ना इसका बट पैड की, प्रेसियोल यूज़ करने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे शोल्डर पे ग्रिप ही नहीं आ रही, ये फिसल जाता है मेरे शोल्डर से। इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी वेट डिस्ट्रीब्यूशन सब कुछ ठीक है। चीक रेस्ट लगाने के बाद तो इसकी चीक भी आराम से सही जगह पे आती है। पर मेन प्रॉब्लम है यार, इतना पतला कि ग्रिप ही नहीं आ रही शोल्डर पे, शोल्डर से स्लिप हो जाता है। रखोगे ना शोल्डर पे तो आपको लगेगा कुछ है ही नहीं, क्योंकि बहुत पतला सा है बिल्कुल। अगर मैं आपको बताऊँ, ये देखो गाइस, बहुत पतला है यार ये देखो। तो अच्छी चीज़ है कि एडजस्टेबल है, अच्छी चीज़ है कि चीक रेस्ट आप अपने हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, एडजस्टेबल चीक रेस्ट है, उस हिसाब से आर्मर ने बहुत अच्छा काम किया। पर गाइस, इतना पतला है ना, थोड़ा इसको कुछ करो कि ये थोड़ा मतलब मोटा हो जाए। आपने 16 से 18 निकाली, पर ये चीज़ पे आपने ध्यान नहीं दिया। अर्गोनॉमिक्स थोड़ी ठीक करो, गन आपकी परफेक्ट हो जाएगी। ये इतनी चीज़ पतली है ना कि ये ग्रिप ही नहीं देती शोल्डर पे। थोड़ी मोटी होगी तो एक तो रिकॉल भी कम लगेगी और साथ में ग्रिप ज़्यादा देगी, जिससे एक्यूरेसी ऑलमोस्ट बढ़ेगी। क्योंकि गाइस, अर्गोनॉमिक्स पे भी एक्यूरेसी बहुत डिपेंड करती है, जैसे प्रेसियोल में अर्गोनॉमिक्स बहुत अच्छे हैं। तो गाइस, आई होप लाइक में वीडियो और आपको कुछ समझ आया होगा। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर कीजिए, लाइक से सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर दबाना, और इंस्टाग्राम पे पर्सनल मैसेज करना है तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। एंड कुछ भी आप अगर ऑल ओवर इंडिया रिलेटेड बाय करना चाहते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर है, व्हाट्सएप करके बाय कर सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।